जंगल की सबसे खतरनाक आवाजें जो अगर आपको सुनाई दे तो तुरंत वहाँ से भाग जाना, नहीं तो कभी नहीं भाग पाओगे। सबसे पहले अगर आप किसी जंगल में घूमने गए हो और आपको ये आवाज सुनाई दे तो तुरंत जितना दूर हो सकता है वहाँ से भाग जाओ, क्योंकि ये एक शेर की आवाज थी जो कि काफी भूखा और खतरनाक है, जो शिकार की तलाश में इधर उधर भटक रहा है। और अगर उसने आपको देख लिया, खत्म। नंबर 2, अगर आप किसी घने जंगल में घूम रहे हो और आपके आसपास कोई